हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? बड़े हो के सब तो मस्त हो गए। तो आज हम बाइक सर्विस करने के लिए आए हैं, तो वीडियो में कंटिन्यू रहना। तो चलो मिलते हैं। तो गाइस मेरी गाड़ी ले जा रहा है, मैं आपको दिखाते हैं। धो के मस्त करके सर्विस करके हमको दिया जाएगा। तो चलते हैं गाइस। आज बहुत बाइक है, आप देख सकते हैं। ये इतनी सारी बाइक है आज सर्विस में, और आधी धोने गई है। गाइस मेरी गाड़ी यहाँ पे है, बाइक चालू है सर्विस का काम। तो गाइस मेरी गाड़ी यहाँ पे है। तो गाइस बाइक सर्विस हो गई है, तो हम आपको दिखाते हैं। देखो गाइस, और पीछे सीट डली है नई, और रबर डला है नया, और सर्विस हो गई है। हम बिल डाल देंगे फोटो इस पे। गाइस अभी खाना खाने जाते हैं।